तो ये देखिए गाइस, आज अभी हो रही है बारिश, आ चुकी है और ये हमारे टेरेस गार्डन का व्यू। आज सुबह भी बारिश आई थी और अब फिर से बारिश आ रही है। ये देखिए, और आज मैं आपको बारिश में देने वाला हूँ अपने गार्डन का ओवरव्यू। तो बारिश आए इससे पहले जल्दी से चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए, हम यहाँ से चालू करते हैं। यहाँ पर ये खीरे की बेल लगी हुई है। अभी इस बेल में शायद कीड़ा लग गया है। देखिए, ये भी ये वाली बेल बिल्कुल सही है और ना भी इसमें फूल भी नहीं आए हैं। इसको हमने रस्सी बांध के ये चढ़ा दिया है, फिर हम इसको उस पर ये नेट पर अपने आप फैल जाएगी बेल। ये भिंडी का प्लांट है, यहाँ पर लगी हुई है भिंडी। इसको हार्वेस्ट कर लेंगे आज हम। और ये फूल का पौधा है ये वाला, और ये भी इसमें लगता है खाद की कमी, इसमें हम खाद डाल देंगे फिर ये सही हो जाएगा। तो ये देखिए बाकी प्लांट हमारे इधर में, ये हमारी हल्दी लगी हुई है। और यहाँ पर ये लंबी वाली बैंगन लगे हुए हैं 12 बाय 12 इंच के ग्रो बैग में। इसमें हमने खाद डाली थी और ये देखिए इसमें लगे भी हुए हैं और हमने हार्वेस्ट भी कर लिए हैं और भी बैंगन इसमें आने लग रहे हैं। इधर में ये मेरी बीन्स की बेल है, लेकिन इसमें से कुछ खास रिजल्ट आ नहीं रहा है। यहाँ पर भी ये बीन्स की है सारी। इसको हमने 15 बाय 15 इंच के ग्रो बैग में लगाया। ये देखिए चंपा, इसमें तो बहुत अच्छे फूल आ रहे हैं। ये देखिए कितने प्यारे फूल। देखिए, ये इधर में मोगरा है, जैस्मिन। अभी इसमें फूल आए तो थे लेकिन अब नहीं है। अब इसकी कटिंग करनी पड़ेगी। आप इसकी एवरी 15 डेज़ में कटिंग करते रहिए और इसमें फर्टिलाइज़र 1 in a month आप डाल सकते हैं। ये हमारा अजवाइन का, और ये हमारी बेल है जो नीचे में है ना फैली हुई। आज मैं केवल आपको ऊपर का व्यू दिखाऊंगा, नीचे का फिर एक और वीडियो लाएंगे, उसमें हम नीचे का व्यू भी दिखाएंगे। ये देखिए आप, लेकिन फिर भी देख लीजिए, ये एक ही बेल है जितनी आप देख रहे हैं ना, तोरी की बेल है ये। जितनी भी एक ही बेल है जो फैल रखी है। और इधर में ये देखिए बीन्स भी लगी हुई है हमारी, लोबिया। इधर में ये देखिए बारिश तेज़ हो गई है। ये देखिए, ये हमारा पता नहीं, शायद मेरे को याद नहीं आ रहा ये किस चीज़ का प्लांट है। अगर याद आता है तो मैं बताता हूँ। ये रजनीगंधा के, इनमें फूल आ चुके हैं। जब इसमें फूल आ जाएं तो आप इसको कभी भी हटाना मत, फूल ख़त्म हो जाए जब। क्योंकि ये देखिए, जब भी इसमें फूल ख़त्म हो जाते हैं, इसमें बल्ब जिंदा रहता है नीचे, और वो परमानेंट प्लांट है, ये बारहमासिया प्लांट रहता है। बस सर्दियों में थोड़ा डोरमेंट होता है, फिर से फ्लावरिंग चालू कर देता है। सर्दियों में पत्ते भी सूखते हैं, पीले भी होते हैं। इसको जस्ट अगर आपको काटना ही है तो आप यहाँ से काट सकते हैं, क्योंकि ये पत्तों से फोटोसिंथेसिस जो इसका है प्रोसेस, खाना बनाने की क्रिया, वो ये करता रहता है। ये हमारी फुटबॉल लिली नहीं, शायद अमेरेलस लिली ये है वो। ये बोगनविलिया है हमारी येलो वाली। इधर में हमारा मोगरा है, ये टिकोमा की बेल है, और ये टर्टल वाइन। ये हमारी रोज़ है, और ये भी अभी तो इसमें कोई फूल नहीं है। और ये भी हमारा एक ब्यूटीफुल फ्लावरिंग प्लांट है, इसका मुझे नाम नहीं पता। ये भी टर्टल वाइन है, इसको मैं ट्रांसप्लांट किया था ये भी। और ये हम देखिए, मैंने आज ही लगाया इस प्लांट को। ये समी का प्लांट है। ये ग्रो बैग मैंने ऑनलाइन मंगाया था। आप भी इस ग्रो बैग का ज़रूर इस्तेमाल करिए। जियो फैब्रिक ग्रो बैग होते हैं, बहुत अच्छे ग्रो बैग हैं ये। इस पर हमने लगा रखा है समी के प्लांट। इधर में आप ये देखिए, ये भी एक डेकोरेटिव प्लांट है, बहुत सुंदर सा। अब हम इस तरफ आते हैं तो इस तरफ ये देखिए डेविल बैकबोन मैक्सिकन पेटूनिया, ये उसमें अजवाइन की कटिंग लगा रखी है। और ये पोचुला का है सारे हमारे मल्टी कलर्स में। ये डायंथस है। ये भी अमेरेस लिली, ये अशोक का प्लांट है। इधर में ये जितने दिख रहे हैं आप केली के प्लांट, और ये एक अरबी का। इसमें भी देखिए कोक्सकुम लगा हुआ है, इसको भी हम ट्रांसप्लांट करेंगे। ये हमारे सामने वाला प्लॉट है, मैं आपको दिखाता हूँ। उसमें हम सब्जियाँ और फूल वगैरह उगाते हैं। ये देखिए वो सामने जो आपको जगह दिख रही है ना, जिसमें ग्रीनरी सी है बहुत सारी, उसमें हम उगाते हैं। उधर हमने बैंगन, मिर्च और गन्ना, लाल भिंडी और भी कई चीज़ उगा रखे हैं। ये देखिए, ये केली के प्लांट है, आप देख रहे हैं जितने भी। ये हमारे पहले तो एक ही प्लांट में लेके आया था,
आप ये मान लीजिए इतने प्लांट निकले, इतने छोटे छोटे प्लांट्स में ले गए थे, उन्होंने फूके देखिए इतने सारे ग्रोथ हुई कि इतने सारे फैल गए। और फिर भी ये 2 पोट्स में था, फिर हमने इसको ट्रांसप्लांट करके 4 में कर दिया। ये हमारी श्याम तुलसी और इसमें राम तुलसी है। बस इसमें वीडियो हो गई कुछ ज़्यादा ही बड़ी हो, उसको हम हटाएंगे। और ये इसमें ये तिल के पौधे उगे हुए हैं, जो आप देख रहे हैं तिल के पौधे, ये वाले छोटे वाले। ये बड़ा तो कुछ हो रही है, जो छोटे वाले भी तिल के पौधे हैं। और ये तुलसी है या क्या है, उग गया है इसमें। तो तिल हमारे लगे भी थे एक बार, इसी में हम ये डाल दिए थे तिल के भी, तो वो उग गए थे। ये हमारी राम तुलसी सूख गई, ये हमारा पोट खाली है। और ये हमारा केले का पेड़ है, ये देखिए, देख लीजिए। अभी वो लाइन भी बच गई, मैं अभी उसको ही कवर करूँगा। पहले आप ये देख लीजिए, यहाँ पर हमारे सारे क्रिसैंथेमम्स हैं, गुलदाउदी, ये वाइट सदाबहार। ये पोट अभी खाली है, अभी इसमें कुछ लगाना बाकी है, हम लगा देंगे इसमें। शायद रेड राउंड रेडिश हम लगाएं इसमें। ये हमारा देखिए इतने ही गमले में लगा और बहुत अच्छा फैल रखा है ये, बहुत इसमें पप्स भी आ गए हैं, देख सकते हैं आप। ये हमारी मरवे का प्लांट है, इसकी चटनी बनती है गाइस। और उसमें हमने स्पिनच लगा दिया फिर से। अब हम उधर में जाते हैं, देखते हैं। ये देखिए, ये हमारी ओकरा है, लेडी फिंगर। और ये देखिए इसमें हमने ये बहुत लगा रखा है इसमें, लेकिन फ्रूट नहीं लगते। आप कमेंट करना जी, इसमें फ्रूट क्यों नहीं रुकते। आते हैं, फूल भी आते हैं, लेकिन फ्रूट नहीं लग पाते इसमें, पता नहीं क्यों। इधर में जी हमारी रोज़ है, इसमें देखिए कितनी सारी बर्ड्स आ रखी हैं। देखिए एक तो फूल भी खिला भी हुआ है, लेकिन आज बरसात के मारे ऐसे टेढ़ा हो रखा है। देखिए यहाँ पर फिर पानी भर गया है। और ये प्लांट, ये बहुत अच्छा प्लांट है, इसमें बहुत ज़्यादा फूल आ जाते हैं, बहुत अच्छा है। ये हमारी मैक्सिकन पेटूनिया, इसमें प्योज भी तैयार हो जाती है, कटिंग से भी ये लग जाता है इजीली। हमने लगाया उधर में, मैं भी आपको दिखाऊंगा। ये हमारा मोरिंगा सहजन का प्लांट है, हाँ जी, जो इसको हम नर्सरी से लेके आए थे। और इसी में हमने एक मॉर्निंग ग्लोरी की ये बेल लगा रखी है, सीड से प्रिपेयर करी थी। और लौकी भी 2 हमने इसमें लगा दी है, 6 फीट वाली, जिसको हम इस मचान पे चढ़ा देंगे। ये हमारा हार श्रृंगार है, पिछले साल वाला। और ये हिबिस्कस मल्टी पेटल में है। इधर में गुलदाउदी है, ये तीनों। और ये बहुत अच्छा प्लांट है, जिसको हमने पूरे बड़े प्लांट को उखाड़ के लगाया था, और ये लग चुका है, पिछले साल का प्लांट। इसके पत्ते बिल्कुल झड़ गए थे, लेकिन अब तो अच्छा है ये। अब इधर हम आए तो इधर में ये हमारी अंगूर की बेल है, देख लीजिए, ये वाइट सदाबहार। इधर में ये हमारी अजवाइन, उसमें हमने बालसम लगा रखा है। और ये भी सदाबहार, ये पोट अभी खाली है। ये एलोवेरा है, ये मिर्ची का प्लांट है। और ये भी मिर्ची का ही प्लांट है, इसमें देखिए कितने सारे फ्लावर्स आ रहे हैं। हमने इनमें सारे जितने भी हमारे प्लांट्स आप देख रहे हैं, सभी में कुछ दिन पहले फर्टिलाइज़र दिया है, उससे बहुत अच्छा रिज़ल्ट हमें मिल रहा है। फर्टिलाइज़र देने के बाद तो बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिल रहा है। और अब हवा भी चलने लगी है। ये देखिए इसमें मिर्ची आई तो है, ये देखिए छोटी सी मिर्ची है, ये देखिए, छोटी सी मिर्चाई है। फूल भी आ रहे हैं इसमें, तो इसमें लगे, ये भी देख सकते हैं, यहाँ पर भी मिर्च है। ये हमारा बैंगन का प्लांट है, इसमें जी लगे तो हैं, लेकिन जी अभी अंदर ही हैं, जैसे बाहर नहीं निकले, मतलब अभी छोटे हैं, फ्रूट्स विजिबल नहीं हो रहे कौन से कलर वाले है ये, देखिए थे, लेकिन गुच्छे में लगे हैं। देखिए 1 2 3 3 3 4 5 5 का गुच्छा भी है। मैं देखता हूँ अगर कहीं है तो। ये भी 12 बाय 12 इंच के ग्रो बैग में, एक बार इसमें कीड़ा लग गया था, लेकिन हमने इसका ट्रीटमेंट किया, ये फिर सही हो गया। ये देखिए, ये भी मिर्च का है। ये देखिए, ये है बहुत प्यारी रजनीगंधा, देखिए केवल एक थैली में लगाया, जिसमें हमने सर्दियों में गोभी लगाई थी। इसमें बड़ा छोटा साइज है ये, बहुत छोटा साइज। इसमें भी हमने 3 बल्ब लगाए रजनीगंधा के, देखिए 2 ही या 3 ही बल्ब लगाए थे, 2 में देखिए कितने अच्छे फ्लावर आ रखे। और जी इसमें स्मेल नहीं आती, बहुत लोग कहते हैं जी इसमें स्मेल नहीं आती, लेकिन जी इसमें एक चीज़ रहती है कि ये स्मेल नाइट को, शाम को चालू कर देता है स्मेल करना, और रात भर इसमें स्मेल आती है, सुबह तक भी आती है। लेकिन इसमें सुबह में, दोपहर में, इस समय इसमें बिल्कुल स्मेल नहीं आती, बहुत कम आती होगी, लेकिन शाम को आप कभी देख लें, इसमें बहुत अच्छी स्मेल आती है। ये हमारे एक एलोवेरा, ये देखिए जेड इसमें कुछ लगा हुआ है, इसको हटा देते हैं।
ये हमारा मदर प्लांट है जेड का, जिससे हमने ये सारी कटिंग्स लगाई हैं। इसमें बुद्धा जी भी बैठे हैं, लेकिन देखिए दिख नहीं रहे। इधर में ये देखिए पोर्चुला का, और ये हमारे सकीलेंट्स है सारी जितनी भी आप देख रहे हैं ना। और एक ये देखिए, मैं कुछ दिन पहले ये लेके आया था येलो, इसकी कटिंग, क्योंकि मेरे पास येलो नहीं था, मैं येलो भी लेके आया और मैंने इसको ट्रांसप्लांट करा है कुछ टाइम पहले। अब जब ये बहुत फैल जाएगा तो इसके हम और भी प्लांट बना सकते हैं। ये देखिए, ये हमारा अमरूद का, जिसमें कली आती है, इसमें कई बार कली आई है फल लगने के लिए, लेकिन हम उसको हटा देते हैं क्योंकि जी इसमें अभी ये छोटा प्लांट है, अगर इसमें फल लग गया तो वो बहुत नुकसान ही करेगा, प्लांट को सुखा देगा पूरी तरह से। ये कोक्सो में ये तो बहुत हो रखे हैं हमारे पास। और नीचे ये देखिए, हमने सीडलिंग ट्रेज रख रखी है, इसमें हमने कई प्रकार के प्लांट को रखा। ये देखिए, इसमें हमने बैंगन भी लगा रखे थे, लेकिन अब ट्रांसप्लांट कर दिया है। इसमें हमने चेरी टमाटर, इसमें खीरे की प्योत थी जिसको भी ट्रांसप्लांट कर दिया है उस प्लॉट में, सामने वाले में। बैंगन को भी वहीं पर कराया थोड़े प्लांट। ये चेरी टमाटर है, देख रहे आप, थोड़े ही उगे हैं। 4-5 प्लांट को ही हमने ट्रांसप्लांट किया है। ये हमारे जी देखिए, ये लोबिया हैं, 6 पौधे लोबिया के हैं, 3 पौधे ये मॉर्निंग ग्लोरी के। ये कटिंग लगाई थी हिबिस्कस की, अभी कल ही लगाई हैं, देखते हैं। इसमें पपाया के बीज भी हमने डाले हैं, 10-12 बीज। ये पेठे कद्दू की बेल दिख रहे हैं। ये है ड्वार्फ वैरायटी, सनफ्लावर टेडी बियर वाली वैरायटी। इसमें स्क्वैश पेटिपेन और येलो जुकीनी के हमने भी डाले थे, अब उग गए हैं। ये पेठे ही होते हैं, टेस्ट भी इनका वैसा ही होता है तकरीबन, तो कुछ ऐसा अलग फ़र्क मेरे को लगा नहीं, हमने उगाए थे। लेकिन जो आपके पेड़ वाला जो पेठा है, कह देते इसको जुकीनी, ये और स्क्वैश पेटिपेन ये यहाँ पर अच्छे नहीं होते हैं, इनमें कीड़ा लग जाता है, इसलिए आपको थोड़ी ही फसल देंगे। ख़राब होने लगे तो आप चिंता मत करिए कि ये क्यों ख़राब हो रहे हैं। इधर में हमारी अचारी मिर्ची है, इधर में मैरीगोल्ड, ग्लेरेडिया, और ये भी टमाटर ही है नॉर्मल। फिर इधर में जो हमने मक्का ट्रांसप्लांट किया था, बहुत बड़ा हो गया है, ये देखिए मक्का, और इसमें भी रजनीगंधा लगा है। और एक खीरे की बेल है, ये देखिए, जो सही बढ़ रही है इसमें, तो ठीक है। ये हमारा बैंगन का प्लांट, कल हार्वेस्टिंग हो गई, इसलिए अभी तो थोड़े ही हैं बैंगन, थोड़ी लगी है अभी तो, कल हमने इसकी हार्वेस्टिंग कर ली। इसमें भी लगे थे, इसकी भी हार्वेस्ट कर ली। और ये प्लांट तो हमारा ख़राब हो गया, ये हाइब्रिड वैरायटी की सदाबहार था जो ये ख़राब हो जाता है, अच्छा इतना चल नहीं पाता यहाँ पर, लेकिन फिर भी एक ये प्लांट उग गया है। हो सकता है ये हाइब्रिड सदाबहार का हो या देसी का भी हो सकता है, जब इसमें फूल आएंगे जब भी पता लगेगा। इसको तो हम हटा देंगे। इसमें जी नीम ऑयल का स्प्रे हो गया, ये तो उस वजह से ये ख़राब हो रहा है मेरे हिसाब से, तो क्योंकि बारिश तो हमारे यहाँ पर कमी हुई, इतनी हुई नहीं। तो इसको देखते इसका क्या करना है। तो मैं जल्दी ही एक और वीडियो लेके आऊँगा जिसमें मैं अपने नीचे वाले टेरेस गार्डन का ओवरव्यू करूँगा। और ये देखिए, एक प्लांट रह गया, वो ये यहाँ पर लगा है, पर्पल हार्ट का। ठीक है, मैं जल्दी ही वीडियो लेके आऊँगा जिसमें हम नीचे वाले उसकी बात करेंगे कि कौन से प्लांट्स हैं, कैसे प्लांट्स लगा रखे हैं, कितना पोट साइज चाहिए। अगर किसी भी आपको प्लांट पे चाहिए हो कि इसको कैसे लगाएं, कितना बड़ा पोट दें, तो आप हमको कमेंट कर सकते हैं, हम जल्दी बताएंगे। ये देखिए, नीचे भी हमने कई प्रकार के प्लांट्स लगा रखे हैं, देखिए। तो ठीक है, अब हम मिलते हैं किसी और वीडियो में। आप सभी को राधा रमन मंजूलाल, राधे राधे।